नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल वी कैन लर्न में। दोस्तों, प्राचीन भारत इतिहास का ये हमारा पार्ट 3 है। इसके पहले हम 2 वीडियो अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। दोस्तों, साथ ही में अगर आपको इसका PDF चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर सभी वीडियोज़ का PDF प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित गुहा चित्रों में सबसे पुराने चित्र कौन से हैं? 4 ऑप्शन है आपके, भीमबेटका, एलोरा, अजंता एवं चित्रतवासल। यहाँ पे आपका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों गुहा, यानी कि जो आपका यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा भीमबेटका। यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित गुहा चित्रों में सबसे पुराने चित्र कौन से हैं, तो यहाँ पे भीमबेटका की गुफाएं आपकी सबसे पुरानी हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये सभी क्वेश्चंस दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं आरआरबी के। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश स्थित प्रसिद्ध सांची स्तूप का निर्माण किसने किया? बिंबिसार, बिंदुसार, बृहद्रथ एवं अशोक। यहाँ पे आपका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। सभी को पता होगा कि सांची स्तूप का निर्माण अशोक के द्वारा करवाया गया था। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, श्रवणबेलगोला में भगवान बाहुबली की मूर्ति रिक्त स्थान के शासनकाल में बनाई गई। आपको बताना है कि श्रवणबेलगोला में भगवान बाहुबली की मूर्ति किसके शासनकाल में बनाई गई। तो यहाँ पे आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 4, राष्ट्रकूटों के शासनकाल में। अगला प्रश्न है, हड़प्पन लोगों को किसकी जानकारी नहीं थी? ये सभी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर आरआरबी में पूछे जा चुके हैं। कुम्हारों का चाक, आग, लोहा, गेहूं। यहाँ पे हड़प्पा वासियों को लोहे की जानकारी नहीं थी। काफ़ी बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है दोस्तों ये। अगला प्रश्न है हमारा, हड़प्पा कालीन सभ्यता का विशाल कोठार यानी कि अनाज संग्रह करने का स्थान कहाँ मिला, जिसे हम विशाल अन्नागार भी पूछता है ये? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, रोपड़, कालीबंगा। सही ऑप्शन हो जाएगा मोहनजोदड़ो। विशाल अन्नागार का साक्ष्य हमें यहीं से मिला है, यानी कि मोहनजोदड़ो से। अगला प्रश्न है हमारा, ये देखिए कूट का प्रश्न है एक, इनमें से किसे सही मिलाया गया है? यहाँ पे दिया गया है आपका एक तरफ गौतम बुद्ध का जीवन एवं घटना से जुड़ा स्थान। तो अगर आपने सही से पढ़ा होगा इतिहास तो आपको जानकारी होगी। यहाँ पे बुद्ध जी का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी। बुद्ध का ज्ञानोदय कहाँ था? बोध गया। बुद्ध का पहला सीख सारनाथ और बुद्ध का निधन कुशीनगर, यानी कि ये सब सीधा सीधा दिया गया है। तो यहाँ पे हमारा जो राइट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन नंबर 6 का ये जो पहला ऑप्शन है 1, 2, 3 एवं 4 है, क्योंकि सभी एक सीधी रेखा में है। अगला प्रश्न है हमारा, बाणभट्ट किसके दरबार में रहते थे? पुलकेशिन द्वितीय, हर्षवर्धन, समुद्रगुप्त एवं यशोवर्मन। सही ऑप्शन हो जाएगा यह हर्षवर्धन के दरबार में बाणभट्ट निवास करते थे। अगला प्रश्न है, बौद्ध साहित्य लिखा गया प्राकृत में, पाली में, संस्कृत में या फिर तमिल में? बौद्ध साहित्यों की रचना किसमें की गई आपको बताना है। यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा पाली में। एवं जैन ग्रंथ जो लिखे गए हैं वो प्राकृत में लिखे गए हैं, तो आप ये भी याद रखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता में डैश डैश का कोई संकेत नहीं मिलता है। आपको बताना है कि सिंधु घाटी के जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं उसमें से किसका संकेत नहीं मिलता है? गन्ना, सरसों, तिल, जौ। यहाँ पे आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन 1, गन्ने का साक्ष्य सिंधु घाटी सभ्यता से नहीं मिलता है हमें। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। बौद्ध धर्म के 3 रत्नों में कौन शामिल नहीं था? बुद्ध, अहिंसा, धम्म, संघ। ये सभी को पता होगा इसका जवाब आसानी से। यहाँ पे जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा अहिंसा, क्योंकि यहाँ पे बुद्धम शरणम गच्छामि, ये सभी को पता होगा क्योंकि ये बुद्ध, धम्म, संघ जो हैं बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कहलाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से किस स्थान पर जैन तीर्थंकर महावीर की मृत्यु हुई थी? कुशीनगर, वैशाली, राजगृह, पावापुरी। यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा पावापुरी में जैन तीर्थंकर महावीर स्वामी जी की मृत्यु हुई थी।
दोस्तों ये जो इस प्राचीन भारतीय इतिहास में प्रत्येक वीडियो में आपको 50 क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं। आप लास्ट में हमें कमेंट करके बताइएगा कि 50 में से आपके कुल कितने प्रश्न सही हुए हैं। और दोस्तों इसी प्रकार से हम अपने चैनल पर भूगोल, सामान्य विज्ञान एवं यूपी SSSC से भी संबंधित यूपी स्पेशल एवं सामान्य हिंदी की वीडियोज़ 1 से 2 दिन में अपलोड करने लगेंगे। तो आप अपने चैनल को सब्सक्राइब करके उन टेस्ट का लाभ उठा सकते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन जैनवाद के, आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन जैनवाद के 3 रत्नों में शामिल नहीं है। सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, सम्यक श्रद्धा एवं सम्यक मुक्ति। सही ऑप्शन हो जाएगा सम्यक मुक्ति। हरिसेन दरबारी कवि था, आपको बताना है कि किसके दरबार में, अशोक का, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त या फिर हर्षवर्धन। यहाँ पे हमारा जो सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर 2। हरिसेन जो कवि था वो समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था। ये सभी क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर के हैं दोस्तों, क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे होंगे क्योंकि विभिन्न RRBs में ये सभी प्रश्न पूछे जा चुके हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा प्राचीन भारतीय ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है। आपको बताना है कि कौन सा प्राचीन ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है। यहाँ पे हमारा जो सही ऑप्शन है वह है उपनिषद। उपनिषद जो है हमारे दार्शनिक ग्रंथ माने जाते हैं। हड़प्पा सभ्यता के अवशेष निम्नलिखित स्थान में से कहाँ प्राप्त नहीं हुए थे। लोथल, कालीबंगा, नागार्जुन कोंडा, रोपड़। ये तो पढ़ते हुए पता चल जा रहा होगा, इसका ऑप्शन होगा 3, क्योंकि लोथल, कालीबंगा, रोपड़ से यहाँ पे इसे साक्ष्य प्राप्त हुए हड़प्पा सभ्यता के। अगला प्रश्न है हमारा, हिंदू विधि को किसने सर्वप्रथम संहिताबद्ध किया। वेद व्यास ने, पाणिनि ने, बाणभट्ट ने या फिर मनु ने। सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा 4, मनु ने। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शासक ने सम्राट हर्षवर्धन को पराजित किया था। आपको बताना है किस शासक ने सम्राट हर्षवर्धन को पराजित किया था। तो यहाँ पे हमारा जो राइट ऑप्शन हो जाएगा पुलकेशिन द्वितीय जो था राजा, उसने हर्षवर्धन को पराजित किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस चीनी बौद्ध भिक्षु द्वारा बौद्ध धर्म के पवित्र ग्रंथों का अनुवाद संस्कृत से चीनी भाषा में किया गया। आपको बताना है कि वह कौन सा चीनी बौद्ध भिक्षु था जिसने संस्कृत से चीनी भाषा में पवित्र ग्रंथों का अनुवाद किया, यानी कि बौद्ध ग्रंथों का। तो यहाँ पे हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा सीधा हेनसांग। अगला प्रश्न है, बोध गया का प्रसिद्ध नगर किसके द्वारा बनवाया गया। देवपाल, धर्मपाल, अजातशत्रु या फिर अशोक। सही ऑप्शन हो जाएगा अजातशत्रु। बोध गया जो प्रसिद्ध नगर है वह अजातशत्रु के द्वारा बनवाया गया था। हिंदू मिथक शास्त्र में कितने पुराण हैं। 18, 20, 24, 16। यहाँ पे आपके जो सही ऑप्शन हो जाएंगे 18। यहाँ पे जो प्रमाणित पुराणों की संख्या है वह 18 है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लगभग 185 ईसा पूर्व पुष्यमित्र द्वारा स्थापित किया गया भारतीय शासक दल वंश कौन सा है जिसने मौर्य वंश का स्थान लिया। गुप्त, चालुक्य, वाकाटक एवं शुंग। सही ऑप्शन है हमारा शुंग। अगला प्रश्न है, एक विशिष्ट शैली जो भारतीय बौद्ध धर्म तथा ग्रीक रोमन प्रभावों का मिश्रण है का नाम किस शहर के नाम पर पड़ा है। प्रश्न थोड़ा आप समझ गए होंगे, 1 से 2 बार पढ़ेंगे तो आपको आसानी से समझ आ जाएगा जटिलता। यहाँ पे जो पूछा गया है यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा गंधार। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार कहाँ पाया गया। लोथल, हड़प्पा, कालीबंगा एवं मोहनजोदड़ो। ये प्रश्न पढ़ते ही आप सबको पता चल गया होगा दोस्तों, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा मोहनजोदड़ो। यहाँ पे विशाल स्नानागार पाया गया था। बिंबिसार के समय में मगध की राजधानी कौन सी थी। राजगृह, नालंदा, तक्षशिला, पाटलिपुत्र। यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा राजगृह। निम्न में से किस विदेशी यात्री ने भारतीयों को
गर्म स्वभाव का परंतु ईमानदार कहा है। आपको बताना है कि किस विदेशी यात्री ने भारतीयों को गर्म स्वभाव का परंतु ईमानदार कहा है। यहाँ पे सही ऑप्शन है हेन सांग। चलिए आगे बढ़ते हैं। अलेक्जेंडर ने भारतवर्ष पर आक्रमण कब किया था? 298 BC, 303 BC, 302 BC, 327 BC। यहाँ पे जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि इसमें सही ऑप्शन एक भी नहीं है, वो था 326 BC में। हमारा अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में ग्रामीण समुदाय को बहुत सारे अधिकार दिए गए? चोल, मुगल, ब्रिटिश, पालास। तो यहाँ पे चोलों के समय में ग्रामीण समुदाय को काफ़ी सारे अधिकार दिए गए थे। सत्य की खोज में बुद्ध को किस स्थान पर पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ? पावापुरी, कुशीनगर, बोधगया, राजगृह। काफ़ी सरल क्वेश्चन है ये, यहाँ पे इजी सा आंसर हो गया बोधगया। शक काल पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग किस वर्ष आरंभ हुआ? आपको बताना है शक काल पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग किस वर्ष आरंभ हुआ। यहाँ पे हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा 78 AD। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो शक संवत की शुरुआत हुई थी वो 78 AD में दोस्तों, तो आपको याद रख लीजिएगा, जो कि हमारा राष्ट्रीय पंचांग है। हड़प्पन संस्कृति के मुद्राओं एवं पक्की मिट्टी की कलाकृतियों में निम्नलिखित किस पशु का चित्रण नहीं किया गया है? गाय, हाथी, गैंडा, बाघ। हड़प्पा से प्राप्त मुद्राएं एवं जो पक्की ईंटों थी उनमें किस चीज़ का यानी किस जानवर का जो चित्रण है वो नहीं किया गया है। यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 गाय का। हड़प्पा सभ्यता के निम्न स्थानों में से असंगत को निकालिए। कालीबंगन, मोहनजोदड़ो, लोथल, सुरकोटदा। यहाँ पे आपको हड़प्पा सभ्यता के निम्न स्थानों में से असंगत को निकालना है। तो यहाँ पे हमारा जो राइट ऑप्शन हो जाएगा मोहनजोदड़ो। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा कन्फ्यूजन है इस प्रश्न में। तो यहाँ पे कोई समस्या नहीं दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। ऑप्शन आपका मोहनजोदड़ो सही है, क्योंकि ये पाकिस्तान में स्थित है, जबकि ये आपके तीनों भारत में स्थित हैं। लोथल और सुरकोटदा आपके गुजरात में और कालीबंगन राजस्थान में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उदयगिरी के पत्थर में कांटे गुफाएं किस राज्य में स्थित है? आपको बताना है उदयगिरी के पत्थर में कांटे गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? असम, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा। सही ऑप्शन है उड़ीसा। मगध सिंहासन के लिए बिंबिसार का उत्तराधिकारी कौन बना? अशोक, महेंद्र, अजातशत्रु या फिर समुद्रगुप्त। हमारा सही ऑप्शन है अजातशत्रु। मगध सिंहासन के लिए बिंबिसार का उत्तराधिकारी बना था। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? ये तो आपको आसानी से पता चल गया होगा, लुम्बिनी। क्योंकि एक ट्रिक आप याद रखिए, आप कभी नहीं भूलेंगे जन्म स्थान, गोलू। गोल का मतलब होता है, गो का मतलब गौतम बुद्ध, लू का मतलब लुम्बिनी। हमारा अगला प्रश्न है, गुप्त काल के उत्तरार्ध में भारत पर आक्रमण करने वाले हुड़ कौन थे? मध्य एशिया की एक यायावर जनजाति, एक मंगोल जनजातियों का समूह, एक पारसी धर्मावलंबी जनजातियों का कबीला या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पे इसका सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, हम ऑप्शन देख लेते हैं। हमारा जो सही ऑप्शन हो जाएगा नंबर 1, मध्य एशिया की एक यायावर जनजाति हुड़ थे। पुरातात्विक एवं अन्य उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर निम्न में से कौन एक हड़प्पा संस्कृति के अवसान के लिए उत्तरदायी नहीं माना जाता है? यानी कि जो उसका पतन हुआ था उसका एक कारण यह नहीं माना जाता है। कौन सा ऑप्शन है वो? तो जो इसमें ऑप्शन दिया गया है उसमें कोई एक ऑप्शन नहीं है, आपका कोई ऑप्शन इससे मैच नहीं कर रहा है दोस्तों। इसका मैं कमेंट बॉक्स में आपको बताऊंगा कि इसका सही ऑप्शन क्या है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि कई सारे विद्वानों ने अपने अलग अलग मत पेश किए हैं इस बारे में। हड़प्पा संस्कृति में निम्न में से किसकी पूजा नहीं होती थी? एक श्रृंगी वृषभ, वृक्ष, विष्णु, मातृदेवी। यहाँ पे सही ऑप्शन है विष्णु।
अमरी जो हड़प्पन सभ्यता का एक स्थल है किस प्रांत में स्थित है? आपको बताना है अमरी जो हड़प्पन सभ्यता है वो किस प्रांत में स्थित है? सिंध, राजस्थान, गुजरात, बलूचिस्तान। यहाँ पे सही ऑप्शन है 4 बलूचिस्तान। भारतीय प्राचीन साहित्य में म्लेच्छ शब्द का इस्तेमाल निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता था? म्लेच्छ, यहाँ पे शब्द देखिए आप म्लेच्छ। आपको बताना है कि इसका इस्तेमाल किस लिए किया जाता था? दासों के लिए, विदेशियों के लिए, विजित अनार्यों के लिए या फिर अविजित अनार्यों के लिए? सही ऑप्शन है 2 विदेशियों के लिए। यहाँ पे अगला प्रश्न हमारा, महात्मा बुद्ध का जन्म किस कुल में हुआ था? शाक्य, मल्ल, कुंड, यात्रिक। यहाँ पे जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 शाक्य। 326 ईसा पूर्व उत्तर पश्चिम भारत में सिकंदर का अतिक्रमण इनमें से किसके काल में हुआ? अजातशत्रु, नंद, चंद्रगुप्त मौर्य, शिशुनाग। सही ऑप्शन है घनानंद जो नंद था। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध निम्न में से क्या नहीं मानते थे? अहिंसा, ईश्वर की सत्यता, अस्तेय, अपरिग्रह। यहाँ पे सही ऑप्शन है ईश्वर की सत्यता। कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक निम्नलिखित में से कौन था? सही प्रश्न हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आपको सभी को पता होगा कनिष्क था कुषाण वंश का सबसे प्रतापी राजा। हमारा अगला प्रश्न है, 326 ईसा पूर्व में भारत पर किसके नेतृत्व में विदेशी आक्रमण हुआ? डेरियस प्रथम, साइरस, सेल्यूकस, अलेक्जेंडर। आपको बताना है 326 ईसा पूर्व में भारत पर किसके नेतृत्व में विदेशी आक्रमण हुआ? यहाँ पे ऑप्शन है अलेक्जेंडर। पांड्य वंश की राजधानी किस स्थान पर अवस्थित हुआ करती थी? सही ऑप्शन है 2 मदुरई। पांड्य वंश की राजधानी मदुरई थी। सबसे पहले व्यापारिक संघ की स्थापना किस काल में हुई? महाजनपद काल, मौर्य काल, गुप्त काल, उत्तर काल। सही ऑप्शन है 1 महाजनपद काल। व्यापारिक संघ की स्थापना सबसे पहले महाजनपद काल में हुई। सातवाहनों के अधिकतर सिक्के किस धातु के मिले हैं? सोना, चांदी, तांबा, सीसा। सही ऑप्शन है आपका 4 सीसा। महावीर किस राजघराने में पैदा हुए थे? शाक्य, सातवाहन, लिच्छवी, क्षत्रिय। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों 4 क्षत्रिय वंश। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो ये ऑप्शन है दोस्तों 148 का, ये लिच्छवी होना चाहिए क्योंकि ये गलत है। क्षत्रिय ने वो क्योंकि उनकी माता जो थी वो सही है दोस्तों, क्योंकि उनकी माता जो थी वो लिच्छवी वंश की थी, लेकिन उनके पिताजी जो थे वे क्षत्रिय कुल के प्रधान थे। तो यहाँ पे हमारा जो सही ऑप्शन है वो क्षत्रिय सही है। अगला प्रश्न है, चट्टानों को काटकर बनाए गए एलिफेंटा के प्रसिद्ध मंदिर किसने बनवाए हैं? चालुक्यों ने, चोलों ने, पल्लवों ने या फिर राष्ट्रकूटों ने? यहाँ पे बताना है चट्टानों को काट कर बनाए गए एलिफेंटा के प्रसिद्ध मंदिर किसने बनवाए हैं? सही ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रकूटों ने। अगला प्रश्न है हमारा और आज का अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, वराह मिहिर का बृहत संहिता ग्रंथ आधारित है? शासन कला, आयुर्वेद, अर्थशास्त्र, खगोल विज्ञान। तो ये आप हमें कमेंट करके बताइए कि 150वें का सही ऑप्शन क्या है। तो दोस्तों हमारा वीडियो यही समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप लाइक करें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के पास और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।